morning students. Today we are going to start with the next group, that is group 16. So today we are going to discuss group 16 elements. So if we see among the group 16 elements, we have oxygen, sulfur, selenium, tellurium and polonium. This is polonium. Okay, so these are the elements which are present in group 16. And as far as the first characteristic is concerned, that is of general electronic configuration. So if we see the general electronic configuration of group 16 element, general electronic configuration, so the general electronic configuration of group 16 elements is ns2 np4. So this is the general electronic configuration in a case of a group 16 elements. Agar hum oxygen ke case mein dekhen to kya ho jayega, 1s2 2s2 2p4 ho jayega. Agar sulfur ke case mein dekhen to 1s2 2s2 2p6 3s2 3p4 3s2 3p4 यहाँ पे आ जाएगा 3s2 3p4, 4s2 4p4, 5s2 5p4 एंड 6s2 6p4. ठीक है, ये तो बात आती है जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की. तो यहाँ से एक और चीज जो क्लियर हो रही है कि इन एलिमेंट्स के केस में जो वैलेंस शेल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो कितने होंगे, 6 वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स है. ठीक है, नेक्स्ट जो कैरेक्टरिस्टिक आता है हमारे पास, दैट इज ऑफ एटॉमिक रेडियाई और एटॉमिक साइज. See, as we are moving down the group, then what will happen? The electron will be added into a new shell. एक नया shell जो अब add हो रहा है, electron किसमें add हो रहा है? नए shell में add हो रहा है. ठीक है, नए shell add हो रहा है, तभी तो electron जो है नए shell में add हो रहा है. ठीक है, so if there is addition of new shell, then what will happen? The electron cloud will expand and the atomic size will increase. So how the atomic size will vary down the group? Atomic size increases down the group. ठीक है, और इसका स्ट्रेट फॉरवर्ड रीजन क्या है? As we move top to bottom, जैसे हम top to bottom मूव करते हैं, then what will happen? The electron will be added into a new shell. Consequently, atomic size increases. Next जो characteristic आता है, that is of ionization energy. And how does this ionization energy vary among the group 16 elements? So, ionization energy will decrease down the group. ठीक है, जैसे जैसे हम डाउन द ग्रुप जो है मूव करेंगे तो आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू कैसे वेरी करेगी, इट विल डिक्रीज. द रीजन, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस, सी एज द आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन, द डिस्टेंस बिटवीन द आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन एंड द न्यूक्लियस विल गो ऑन इंक्रीजिंग. एटॉमिक साइज इंक्रीज हो रहा है, तो एटॉमिक साइज इंक्रीज होने की वजह से क्या होगा, जो डिस्टेंस है आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच में, वो डिस्टेंस भी क्या करेगी, इंक्रीज करेगी. कंसिक्वेंटली there will be lesser force of attraction on the outermost electron, lesser force of nucleus on the outermost electron. If so, due to decrease in the force of attraction, the hold of the nucleus on the outermost electron will be what, weaker, and removal of electron will be easier. So electron ko easily kya kiya ja sakta hai, remove kiya ja sakta hai. So ionization energy decreases down the group due to increase in atomic size. ठीक है, next जो characteristic आता है, next जो फिजिकल प्रॉपर्टी है इसके केस में, दैट इज मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट.
See, as we are moving top to bottom, then what is happening? The atomic size is increasing. Due to increase in atomic size, the melting and boiling point will increase. So, increases or melting and boiling point increase down the group. So, increase in melting and boiling point can be explained on the basis of van der Waals forces of attraction. The magnitude of van der Waals forces of attraction increases. That is why the melting and boiling point also increases. Next जो है, next characteristic है आपके पास group 16 elements का, that is electronegativity. Electronegativity. So oxygen is the second most electronegative element. Second most electronegative element in the periodic table. See, after fluorine. So if we see the variation of electronegative character, as we will move top to bottom, the electronegative character will decrease. Okay, so electronegativity decreases down the group. And if we talk about the electropositive character or metallic character, next is metallic character. So metallic character will increase down the group. So these are the general characteristics. If next characteristic is the oxidation state. So group 16 elements can show negative oxidation state, and they can show zero oxidation state, as well as they can show positive oxidation states. So in their different compounds they will exhibit variable oxidation state. So agar hum common oxidation state ki baat kare to -2 exist kar sakti hai, but still, I am saying they can exhibit a variable oxidation state in their compounds. So here I am taking different compounds of group 16 elements. This is main yahan pe example consider karo. Magnesium oxide hai, sodium peroxide hai, Na2O2 hai, then O2 hai, then aur hai jaise SO2 hai, then SO3 hai, या फिर SF4 है, या फिर SF6 है. तो यहां पे ऑक्सीजन है. ऑक्सीजन की अगर आपको ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट करनी है, सो हियर यू कैन ऑब्जर्व -2 ऑक्सीडेशन स्टेट है. सोडियम परोक्साइड में, -1 ऑक्सीडेशन स्टेट जब एग्जिस्ट करती है. O2 मॉलिक्यूल में 0 ऑक्सीडेशन स्टेट होगी, और यहां पे -2 ऑक्सीडेशन स्टेट है. यहां पे भी ऑक्सीजन की बात कर रहा हूं, ठीक है. और अगर सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट यहां पे देखनी हो, तो सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो +4 आ जाएगी, और यहां पे सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट देखने है तो +6 आ जाएगी. SF4 में सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट अगर हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, देन ऑक्सीडेशन स्टेट विल बी +4, एंड इन केस ऑफ SF6 द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ सल्फर विल बी +6. सो -2 to +6 दे कैन एग्जिबिट ऑक्सीडेशन स्टेट. सो जो ऑक्सीडेशन स्टेट इन एलिमेंट्स के केस हम वेरी कर सकते हैं -2 से इस तक +6 तक, इक्वल टू नंबर ऑफ वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है. तो यहां तक इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो वो वेरी कर सकती है. और जो कैरेक्टरिस्टिक्स आ जाते हैं इसके केस में, सो ग्रुप 16 एलिमेंट्स कैन एग्जिबिट कैटेनेशन. कैटेनेशन इज सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी. सो कैटेनेशन ही एग्जिबिट कर सकते हैं, सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी है ग्रुप 16 एलिमेंट्स के केस में. जैसे दो ऑक्सीजन डायरेक्टली लिंक्ड हो सकती है, परोक्सी लिंकेज इसको हम बोलते हैं, ठीक है. और जो है सल्फर है, सल्फर भी पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल एग्जिस्ट करता है, तो ये भी जो कैटेनेशन एग्जिबिट करता है, ठीक है. और जो फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक इनके केस में आता है, दैट इज द एलोट्रॉपी.
जैसे ऑक्सीजन हो गया, ऑक्सीजन गैस होगी, ओजोन है, दीज आर एलोट्रॉप्स ऑफ ऑक्सीजन, O2 मॉलिक्यूल हो गया, O3 मॉलिक्यूल है, दीज आर एलोट्रॉप्स ऑफ ऑक्सीजन। सिमिलरली आपके पास सल्फर है, सल्फर के भी डिफरेंट एलोट्रॉप्स जो है, एलोट्रॉपिक फॉर्म्स जो है वो एग्जिस्ट करती है। सो दे हैव द एबिलिटी टू शो एलोट्रॉपी, जिनकी एलोट्रॉपी वी हैव ऑलरेडी स्टडीड, ऐसी फॉर्म्स जिनमें फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स तो डिफरेंट होते हैं बट केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, सेम होते हैं। सो नेक्स्ट जो हम स्टडी करने जा रहे हैं, रिएक्टिविटी विद हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन के साथ ये रिएक्ट करके क्या फॉर्म करेंगे, कॉरेस्पॉन्डिंग हाइड्राइड जो वो फॉर्म करेंगे, वाटर हो गया, H2S हो गया, H2SE है, H2TE, ठीक है। तो हाइड्राइड्स में सबसे पहले जो हम कैरेक्टरिस्टिक स्टडी करने जा रहे हैं, दैट इज वेरिएशन ऑफ बॉन्ड एंगल, क्या स्टडी करेंगे हम, बॉन्ड एंगल की वेरिएशन जो है वो स्टडी करेंगे। तो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक जो है इनके केस में, दैट इज बॉन्ड एंगल। सो अगर हम इन हाइड्राइड्स का अगर स्ट्रक्चर देखें, तो जैसे मैं वाटर का ही स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूँ, वाटर के केस में ऑक्सीजन इज द सेंट्रल एटम, ऑक्सीजन इज द सेंट्रल एटम, एंड सेंट्रल एटम कंटेन्स हाउ मेनी वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स, ऑलरेडी हमने पहले पढ़ा इसके केस में 6 वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स है, आउट ऑफ 6 वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स 2 इलेक्ट्रॉन्स आर यूज बाय द ऑक्सीजन इन द फॉर्मेशन ऑफ 2 कोवलेंट बॉन्ड्स, एंड रेस्ट ऑफ द 4 इलेक्ट्रॉन्स विल रिमेन ऑन द सेंट्रल ऑक्सीजन इन द फॉर्म ऑफ लोन पेयर, एंड दीज लोन पेयर विल रिपेल ईच अदर। सो ये जो लोन पेयर है ये एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। सो दीज आर लोन पेयर एंड दीज आर बॉन्ड पेयर। और अगर वाटर के केस में बॉन्ड एंगल की बात करें, तो इन केस ऑफ वाटर बॉन्ड एंगल इज 104.5 डिग्री, ठीक है। एज वी विल मूव फ्रॉम वाटर टू H2S, H2SE एंड H2TE, द बॉन्ड एंगल विल डिक्रीज ड्यू टू इंक्रीज इन द एटॉमिक साइज ऑफ द सेंट्रल एटम। So you can see the bond angle in case of water, the bond angle is 105 degree, while in case of H2S the bond angle is 92.1 degree, while in case of H2SE the bond angle is 91 degree, while in case of H2TE the bond angle is 90 degree. So we can observe the change that bond angle is decreasing as we are moving from what, water to H2TE, that is we are moving from the hydride of oxygen to hydride of tellurium, the bond angle will decrease. Next characteristic is thermal stability. Thermal stability. So, as far as thermal stability is concerned, so water is more thermally stable as compared to H2S, as compared to H2SE, as compared to H2TE, and the reason behind this is the size of the central atom. Oxygen, sulfur, selenium, tellurium, ठीक है, जैसे जैसे central atom का atomic size जो वो increase करता जाएगा, वैसे वैसे क्या होगा, जो force of attraction है, बॉन्ड स्ट्रेंथ है, वो भी क्या करती जाएगी, डिक्रीज करती जाएगी। सो यहाँ पे स्मॉल साइज होने की वजह से ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में क्या होगा, स्ट्रॉन्गर बॉन्ड होगा, दैट इज वाई वॉटर इज मोर थर्मली स्टेबल। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक इज वॉलेटिलिटी। सो इफ वी से द हाइड्राइड्स ऑफ दिस ग्रुप 16 एलिमेंट्स, द वॉलेटाइल नेचर विल वेरी, H2S will be more volatile as compared to H2SE, as compared to H2TE, and water will be least volatile among these compounds. The reason behind this is, in case of water, there is presence of additional force of attraction. This is known as a hydrogen bonding. Water ke case mein kya exist karti hai? Hydrogen bonding exist karti hai. Theek hai? Stronger forces of attraction jo hai wo exist karti hai. So water can exist in liquid state while H2S can exist in a gaseous state. This could be this example. This can be also this can also be explained on the basis of hydrogen bonding. ठीक है, so जैसे water और H2S का ये जो reason है कि H2S जो वो gaseous state में क्यों exist करता है while water exists in liquid state, this can also be explained on the basis of a hydrogen bonding. Next characteristic आता है reducing character. Reducing character can also be explained
द स्पीशीज विच कैन रेडली प्रोवाइड हाइड्रोजन. अब यहाँ पे कौन से स्पीशीज जो है वो इजिली हाइड्रोजन प्रोवाइड कर सकते हैं, जिसके केस में किस तरह का बॉन्ड है, वीकर बॉन्ड है. किसके केस में होगा वीकर बॉन्ड, H2TE के केस में वीकर बॉन्ड है. तो रेड्यूसिंग कैरेक्टर का ऑर्डर आ जाएगा, दिस इज मोर रेड्यूसिंग एज कम्पेयर टू H2SE, एज कम्पेयर टू H2S, एज कम्पेयर टू वाटर. ठीक है, सो दिस विल बी द ऑर्डर ऑफ अ रेड्यूसिंग कैरेक्टर. सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो हमारे पास है, नेक्स्ट इज मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन. ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो है, ऑक्सीजन गैस जो है, उसको हम स्टडी करने जा रहे हैं. वी आर गोइंग टू स्टडी द केमिस्ट्री ऑफ ऑक्सीजन गैस. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू डिस्कस द प्रेपरेशन ऑफ ऑक्सीजन. सो हाउ वी कैन प्रिपेयर द ऑक्सीजन, फर्स्ट रिएक्शन इज बाय द डिकम्पोजिशन ऑफ KNO4. दिस इज पोटेशियम परमैंगनेट. पोटेशियम परमैंगनेट की डिकम्पोजिशन हो रही है, इट इज चेंजिंग इन टू पोटेशियम मैग्नेट. पोटेशियम परमैंगनेट किसमें चेंज हुआ, पोटेशियम मैग्नेट में चेंज हुआ, MnO2 मैग्नीज डाइऑक्साइड अलॉन्ग विद फॉर्मेशन ऑफ मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन. पोटेशियम नाइट्राइड की डिकम्पोजिशन हो रही है, पोटेशियम नाइट्राइड बन रहा है, साथ में ऑक्सीजन गैस फॉर्म हो रही है. KClO3 पोटेशियम क्लोरेट है आपके पास, 2KCl फॉर्म हो रहा है अलॉन्ग विद फॉर्मेशन ऑफ O2. ठीक है, सो ऑल दीज आर द मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन. इसके अलावा और मेथड जो हम डिस्कस करने जा रहे उनमें है. सो नेक्स्ट है, जैसे बाय द डिकम्पोजिशन ऑफ H2O2, H2O2 की भी डिकम्पोजिशन हो रही है, वाटर फॉर्म हो रहा है, साथ में ऑक्सीजन गैस लिबरेट हो रही है. बेरियम परऑक्साइड है, बेरियम परऑक्साइड से बेरियम ऑक्साइड फॉर्म हो रहा है, साथ में ऑक्सीजन फॉर्म हो रही है. मर्क्यूरिक ऑक्साइड है, मर्क्यूरी फॉर्म हो रही है और साथ में ऑक्सीजन जो है वो लिबरेट हो रही है. सो ऑल दीज आर द मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन ऑफ ऑक्सीजन. इसके अलावा अगर हम लेबोरेटरी मेथड्स की बात करें तो वाटर की इलेक्ट्रोलाइसिस से भी हम ऑक्सीजन गैस जो वो प्रिपेयर कर सकते हैं. यू कैन सी इफ वाटर इज अंडरगोइंग इलेक्ट्रोलाइसिस, इट कैन फॉर्म हाइड्रोजन गैस अलॉन्ग विद फॉर्मेशन ऑफ ऑक्सीजन गैस, एंड यू कैन बैलेंस द इक्वेशन, इट विल फॉर्म 2H2+O2 गैस. सो ऑल दीज आर द मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन ऑफ मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन. नाउ हियर वी विल डिस्कस द फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ दिस मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन. सो अगर फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करें, सो दिस मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन इज अ कलरलेस, टेस्टलेस एंड ऑडरलेस गैस. कलरलेस है, टेस्टलेस है एंड ऑडरलेस गैस है, कोई पार्टिकुलर स्मेल इसकी. एंड इट इज स्लाइटली सोल्यूबल इन वाटर. जो मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन है, दिस इज स्लाइटली सोल्यूबल इन वाटर. और अगर हम बॉइलिंग पॉइंट की बात करें, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ दिस मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन इज 90.2 केल्विन, एंड इट विल हैव 3 स्टेबल आइसोटोप्स, ऑक्सीजन 16, ऑक्सीजन 17 एंड ऑक्सीजन 18. और मैग्नेटिक नेचर की बात करें तो जो मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन है, दिस इज पैरामैग्नेटिक इन नेचर, इन स्पाइट ऑफ हैविंग इवन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, दिस इज पैरामैग्नेटिक इन नेचर. सो स्टूडेंट्स, अगर मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन की केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करें, देन अगर हम इसके रिएक्शन देखें लिटमस सॉल्यूशन के साथ किस तरह से रिएक्ट करेगी, देन इट इज इनर्ट टुवर्ड्स द लिटमस सॉल्यूशन, मींस इट इज न्यूट्रल टुवर्ड्स द लिटमस सॉल्यूशन. इट विल नॉट टर्न ब्लू लिटमस इनटू रेड और रेड लिटमस इनटू ब्लू. देन अगर हम और प्रॉपर्टीज की बात करें तो मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन इज सपोर्टर ऑफ कम्बशन एंड इट विल हेल्प इन द कम्बशन ऑफ डिफरेंट स्पीशीज. एंड फर्स्ट ऑफ ऑल जो केमिकल प्रॉपर्टी हम इसकी स्टडी करने जा रहे हैं, दैट इज द रिएक्शन विद द रिएक्टिव मेटल्स. सो जितने भी रिएक्टिव मेटल्स हैं हमारे पास, जैसे सोडियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, तो इजिली ऑक्सीजन जो है वो इनके साथ इजिली क्या कर सकती है, रिएक्ट कर सकती है. एंड इट विल कन्वर्ट दीज मेटल्स इन टू देयर कॉरेस्पॉन्डिंग ऑक्साइड्स. किसमें कन्वर्ट कर देगी, कॉरेस्पॉन्डिंग ऑक्साइड्स में कन्वर्ट कर देगी. Na2O टू मॉलिक्यूल्स फॉर्म हो जाएंगे, 4Na आ जाएगा यहाँ पे. मैग्नीशियम ऑक्साइड MgO, 2 मॉलिक्यूल्स रिक्वायर्ड. ठीक है, कैल्शियम ऑक्साइड 2CaO. ठीक है, तो जो भी रिएक्टिव मेटल्स हैं उनको किसमें कन्वर्ट कर दिया, उनके कॉरेस्पॉन्डिंग ऑक्साइड्स में कन्वर्ट कर दिया ऑक्सीजन ने. ठीक है, और अगर यही रिएक्शन जैसे सोडियम मेटल के साथ है, इफ वी आर कैरिंग आउट एट हाई टेम्परेचर, टेम्परेचर इज ग्रेटर देन 575 केल्विन, देन व्हाट विल हैपन, इंस्टेड ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सिंपल ऑक्साइड इट विल फॉर्म परऑक्साइड Na2O2 एंड 2Na,
रिक्वायर्ड है यहाँ पे। सो ये क्या बन रहा है, सोडियम परोक्साइड बन रहा है और ये क्या है, सिंपल नॉर्मल ऑक्साइड था। ठीक है, इसके अलावा अगर और एलिमेंट्स हैं जैसे एल्यूमिनियम है तो एल्यूमिनियम के साथ भी रिएक्ट करके एल्यूमिनियम ऑक्साइड बन जाएगा। अगर आयरन है तो आयरन के साथ भी रिएक्ट करके कोरस्पॉन्डिंग ऑक्साइड जो वो फॉर्म करेगी। जैसे एल्यूमिनियम के साथ बन गया Al2O3, आयरन के साथ बन गया Fe2O3। ठीक है, बैलेंस कर सकते हो इक्वेशन को, टू मॉलिक्यूल्स यहाँ पे 3 and 4 एंड हेयर यू हैव 4 and 3 or 2, 3 to the 6 ऑक्सीजन, 2 मॉलिक्यूल्स फॉर्म हो जाएंगे 3 to the 6 and 2 to the 4। सो ये तो हो गया रिएक्शन विद मेटल्स। नेक्स्ट हम स्टडी करने जा रहे हैं ये किसके साथ आ गया रिएक्शन, रिएक्शन ऑफ O2 विद मेटल्स। ठीक है, ये तो आ गया मेटल्स के साथ रिएक्शन। नेक्स्ट जो हम स्टडी करने जा रहे हैं दैट इज रिएक्शन ऑफ मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन विद नॉन मेटल्स। सो स्टूडेंट्स, अगर मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन का नॉन मेटल्स के साथ रिएक्शन की बात करें तो नॉन मेटल्स में जैसे मेरे पास है हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्या फॉर्म करेगा, वाटर फॉर्म होगा। ठीक है, 2H2+O2 गिव राइज टू 2 water molecules। अगर कार्बन है, कार्बन अगर लिमिटेड सप्लाई है ऑक्सीजन की, देन इट विल फॉर्म 2CO। एंड इफ कार्बन इज बर्न्ड इन द प्रेजेंस ऑफ एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन देन इट विल फॉर्म कार्बन डाइऑक्साइड। क्लियर, देन अगर नॉन मेटल्स में और अगर हम रिएक्शंस की बात करें जैसे फॉस्फोरस है, O2 के साथ रिएक्शन ऑलरेडी हमने पहले पढ़ा भी, इट कैन फॉर्म P4O6 इफ ऑक्सीजन इज प्रेजेंट इन एक्सेस देन इट कैन फॉर्म P4O10। यू कैन बैलेंस द इक्वेशन। ठीक है, फॉस्फोरस P4, 4 एटम्स तो थे ही, 6 ऑक्सीजन रिक्वायर्ड मीन्स 3 O2 मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे और यहाँ पे 10 रिक्वायर्ड है मीन्स 5 O2 मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे। सो इसी तरह से नाइट्रोजन के डिफरेंट ऑक्साइड्स हैं, ऑक्साइड्स के फॉर्मेशन हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। सो नाइट्रोजन का भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन से जो है वो N2O फॉर्म हो सकता है, NO फॉर्म हो सकता है, N2O3 फॉर्म हो सकता है, N2O4 फॉर्म हो सकता है या फिर N2O5 फॉर्म हो सकता है। ऑल दीज आर द रिएक्शंस ऑफ नाइट्रोजन विद ऑक्सीजन। ठीक है, ऑल दीज प्रोडक्ट्स आर फॉर्म्ड बाय द रिएक्शन ऑफ नाइट्रोजन विद ऑक्सीजन। सो सारे के सारे इसी कैटेगरी में आते हैं, रिएक्शन विद रिएक्शन ऑफ ऑक्सीजन विद नॉन मेटल्स। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आता है रिएक्शन ऑफ ऑक्सीजन विद ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। सो डिफरेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हम एज फ्यूल यूज करते हैं तो फ्यूल का कंबशन होता है, तो वो कंबशन जो है वो किस तरह से होता है, जैसे मिथेन हो गया आपके पास या और भी डिफरेंट हाइड्रोकार्बन हैं, तो उनके साथ जो है वो किस तरह से रिएक्शन होगा। सो हियर आई एम टेकिंग CH4 एंड दिस CH4 इज अलाउड टू रिएक्ट विद ऑक्सीजन एंड इट विल फॉर्म, अब कंबशन हो रहा है तो एंड प्रोडक्ट क्या बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। ठीक है, इसी इक्वेशन का बैलेंस कर सकते हो, 4 हाइड्रोजन थी मींस 2 वाटर मॉलिक्यूल्स लिबरेट हो जाएंगे। ठीक है, 2 ऑक्सीजन यहाँ पे आ गए, 2 4 ऑक्सीजन मींस देयर विल बी एडिशन ऑफ व्हाट, 2 O2। ठीक है, सो यू कैन राइट द कंबशन रिएक्शन, जितने भी आपके पास एल्केन्स हैं उनका अगर कंबशन रिएक्शन लिखोगे तो एंड प्रोडक्ट आपके पास क्या बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर। सो हियर आई एम राइटिंग, आई हैव इथेन C2H6, then propane C3H8, then butane C4H10 and all these are undergoing combustion and end product मैंने आपको पहले बता दिया क्या बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर। कंप्लीट कंबशन से क्या फॉर्म होगा, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर फॉर्म होगा एंड यू कैन बैलेंस द इक्वेशन। सो 2 कार्बन एटम्स है यहाँ पे एंड 3 वाटर मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे और यहाँ पे ऑक्सीजन का जो नंबर होगा 2 to the 4 and 3, 7/2 आ जाएगा यहाँ पे एंड यहाँ पे 3 CO2, 4 वाटर मॉलिक्यूल्स एंड हेयर वी विल हैव 5 O2, 3 to the 6 and 4 10 एंड हेयर वी विल हैव 13/2 O2 एंड 4 CO2 एंड 5 H2। सो ऑल दीज आर द कंबशन रिएक्शन ऑफ हाइड्रोकार्बन्स। ये है आपके पास मीथेन, इथेन, प्रोपेन एंड ब्यूटेन, इनका कंबशन हो रहा है एंड प्रोडक्ट बन रहा है कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर। सी स्टूडेंट्स, जैसे यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म हो रहा है, ये नॉन मेटल का ऑक्साइड है, कार्बन क्या है, नॉन मेटल है।
ठीक है. तो नॉन मेटल के ऑक्साइड्स क्या होते हैं, दीज आर एसिडिक इन नेचर. सो ऑक्सीजन हैज द एबिलिटी टू फॉर्म ऑक्साइड्स एंड द ऑक्साइड्स विल हैव डिफरेंट नेचर. ऑक्साइड्स में भी एसिडिक, ऑक्साइड्स में भी बेसिक एंड ऑक्साइड्स में भी व्हाट, न्यूट्रल. एंड ऑक्साइड्स में भी एम्फोटेरिक आल्सो. सो एम्फोटेरिक मीन्स दे विल शो ड्यूअल बिहेवियर, दे मे बिहेव एज एसिड, दे मे बिहेव एज बेस. So all these are the categories of oxides. Different oxides are there. So always remember, non-metals के जितने भी oxides होंगे, they will be acidic in nature. And most of the metal oxides are basic in nature, except aluminium and zinc. Aluminium और zinc की अगर बात कर, इनके जो oxides होते हैं, they are amphoteric in nature. बाकी और different जो भी आपके पास अगर मेटल के ऑक्साइड्स हैं, देन दे विल बी बेसिक इन नेचर. जैसे मैग्नीशियम ऑक्साइड हो गया, तो इसका एक्वा सोल्यूशन अगर हम लेते हैं, इट विल फॉर्म मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, द सोल्यूशन विल बी बेसिक इन नेचर. ठीक है. सो डिफरेंट ऑक्साइड्स आर देयर. सो एसिडिक ऑक्साइड्स आर देयर, बेसिक ऑक्साइड्स आर देयर, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स आर देयर. सो यू कैन इजिली राइट अबाउट द एसिडिक, बेसिक एंड न्यूट्रल ऑक्साइड्स. नेक्स्ट जो हम कंपाउंड स्टार्ट करेंगे, दैट विल बी ओजोन. तो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो है हमारे पास ओजोन. ओजोन की अगर प्रिपरेशन की बात करें, तो मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन से प्रिपेयर की जा सकती है ओजोन इन द प्रेजेंस ऑफ साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज. ऑक्सीजन विल बी कन्वर्टेड इनटू ओजोन. ठीक है. ऑक्सीजन जो वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है, ओजोन में कन्वर्ट हो जाती है. देन अगर हम बात करें फिजिकल प्रॉपर्टीज की, ओजोन की फिजिकल प्रॉपर्टीज की, तो सबसे पहले जो हमारे पास फिजिकल प्रॉपर्टी आती है अबाउट इट्स कलर. सो पेल ब्लू कलर की गैस है ये विद पंजट स्मेल. ठीक, पंजट ऑर्डर है इसके गैस में. देन इट इज हैवियर देन एयर. एयर से हैवी है एंड वेपर डेंसिटी इज 24. और अगर बॉइलिंग पॉइंट की बात करें, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ ओजोन इज 385 केल्विन एंड इट इज स्लाइटली सॉल्युबल इन वॉटर. इट इज स्लाइटली सॉल्युबल इन वॉटर, बट अगर हम बात करें इसकी सॉल्युबिलिटी की, देन इट इज सॉल्युबल इन ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स. ठीक है. और अगर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स हैं, तो उनमें ये क्या है, ज्यादा सॉल्युबल है. एंड अनलाइक द मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन, मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन जो थी वो पैरामैग्नेटिक थी. और अगर ओजोन की बात करें, तो ओजोन इज डायमैग्नेटिक इन नेचर. सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो है हम डिस्कस करने जा रहे हैं केमिकल प्रॉपर्टीज. केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ ओजोन. सो केमिकल प्रॉपर्टीज में सबसे पहले तो आता है इसका रिएक्शन विद लिटमस सॉल्यूशन. सो इट इज अ न्यूट्रल ऑक्साइड. ये भी किस तरह, इट इज अ न्यूट्रल कंपाउंड, मींस ऑक्सीजन का ही एलोट्रोप है ये. तो इट इज अ न्यूट्रल कंपाउंड. किस तरह का कंपाउंड है, न्यूट्रल कंपाउंड है. O3 जो है वो न्यूट्रल मॉलिक्यूल है. सो इट इज इनर्ट टुवर्ड्स द लिटमस सॉल्यूशन. नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं इसकी डिकम्पोजिशन की, तो ओजोन जो है वो डिकम्पोज हो सकती है किस मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन में, ये डिकम्पोज हो सकती है. नेक्स्ट जो है हम जो कैरेक्टरिस्टिक, नेक्स्ट जो केमिकल प्रॉपर्टी हम इसकी स्टार्ट करने जा रहे हैं, दैट इज द ऑक्सीडाइजिंग नेचर. तो मैं यहाँ पे एक मोस्ट इम्पोर्टेंट रिएक्शन लिखने जा रहा हूँ, किस तरह से ओजोन जो है वो एक्ट करती है एज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. सो हियर O3, इट विल चेंज इनटू मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन अलोंग विद लिबरेशन ऑफ नेसेंट ऑक्सीजन. क्या लिख रखा है यहाँ पे, नेसेंट ऑक्सीजन है. ठीक है, ऑक्सीजन एटम है. नाउ सी, एज वी हैव स्टडीड, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आर द स्पीशीज विच विल हेल्प इन द ऑक्सीडेशन ऑफ अदर स्पीशीज. सो जो ओजोन है ये क्या प्रोवाइड करे, नेसेंट ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रहे हैं. तो दूसरी स्पीशीज की क्या कैरी आउट करेंगे, ऑक्सीडेशन कैरी आउट करेंगे. सपोज आई हैव लेड सल्फाइड, इस नेसेंट ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ये चेंज हो गया किसमें, लेड सल्फेट में. इसमें चेंज हो गए, लेड सल्फेट में चेंज हो गया. तो कितने ऑक्सीजन रिक्वायर्ड है यहाँ पे, 4 नेसेंट ऑक्सीजन रिक्वायर्ड है. 4 नेसेंट ऑक्सीजन के रिक्वायरमेंट के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फर्स्ट स्टेप को. ओवरऑल रिएक्शन अगर देखो तो क्या आ जाएगा, लेड सल्फाइड प्लस ये 4 नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस हुई यहाँ पे कंज्यूम हो गए, प्लस 4 O3 गिव राइज टू PbSO4 प्लस 4 O2. ठीक है. इसी तरह से अगर आपके पास और कंपाउंड्स हैं, जिंक सल्फाइड है या फिर और भी डिफरेंट कंपाउंड्स हैं, तो उनका रिएक्शन भी आप जो वो कैरी आउट कर सकते हो इन दिस वे, दिस
ओजोन विल एक्ट एज व्हाट एन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. ठीक है, बाकी और रिएक्शन जो है वो हम डिस्कस करने जा रहे हैं ओजोन के. जैसे अगर HCl के साथ इसका रिएक्शन कैरियर में करें, नेसन का ऑक्सीजन जो है जैसे HCl के साथ रिएक्ट करके क्या फॉर्म करेगी H2O. इट विल फॉर्म H2O प्लस Cl2 गैस. सो बैलेंस करेंगे अगर इक्वेशन को, दो क्लोरीन दो हाइड्रोजन रिक्वायर्ड, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन मिलके क्या फॉर्म कर रहे हैं वाटर, दो क्लोरीन यहाँ पे Cl2. ठीक है, कैंसल आउट हो जाएगा तो ये रिएक्शन बन गया आपके पास O3 प्लस 2HCl गिव राइज टू H2O प्लस O2 प्लस Cl2. दिस विल बी द रिएक्शन. ठीक है, बाकी अगर और कंपाउंड है कोई जैसे पोटेशियम नाइट्राइट है तो किसमें चेंज कर देगी उसको, पोटेशियम नाइट्राइट में चेंज कर देगी. जैसे O3 गिव राइज टू O2 प्लस नेसेंट ऑक्सीजन क्या था हमारे पास, KNO3 है अगर सॉरी KNO2 है तो नेसेंट ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके किसमें चेंज करता है, किसमें चेंज हो जाएगा, KNO3 में चेंज हो जाएगा. नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस हुई थी, कंज्यूम हो गई. ओवरऑल रिएक्शन क्या बन गया हमारे पास, KNO2 प्लस O3 गिव राइज टू KNO3 प्लस O2. ठीक है, प्लस O2. सो इस तरह से जो है नाइट्राइट को किस में चेंज कर दिया, नाइट्राइट में चेंज कर दिया. नेक्स्ट अगर हम देखें रिएक्शन ऑफ दिस ओजोन विद एसिडिफाइड फेरस सल्फेट, इट इज फॉर्मिंग O2 प्लस नेसेंट ऑक्सीजन. अगर हमारे पास एसिडिफाइड फेरस सल्फेट है FeSO4 प्लस H2SO4 प्लस नेसेंट ऑक्सीजन, देन इट विल फॉर्म फेरिक सल्फेट Fe2SO4 थ्राइस प्लस H2O. ठीक है, दो फेरस सल्फेट रिक्वायर्ड है यहाँ पे, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन मिलके क्या कॉन्स्टिट्यूट करें, वाटर मॉलिक्यूल फॉर्म करें. सो टू मॉलिक्यूल्स ऑफ फेरस सल्फेट प्लस H2SO4 प्लस O3 गिव राइज टू फेरिक सल्फेट Fe2SO4 थ्राइस प्लस O2 प्लस H2O. इन दिस वे द ओजोन विल रिएक्ट विद एसिडिफाइड फेरस सल्फेट. ठीक है, सो अगर हम और रिएक्शंस की बात करें, जैसे O3 है O2 प्लस मॉलिक्यूल नेसेंट ऑक्सीजन ये फॉर्म कर रहे हैं, मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन प्लस नेसेंट ऑक्सीजन. अगर हम इसको मर्करी मेटल के साथ जो ट्रीट करें नेसेंट ऑक्सीजन को, देन इट विल फॉर्म HG2O. ठीक है, अगर ओवरऑल रिएक्शन की बात करें, नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस हुई कंज्यूम होगी, सो ये रिएक्शन आ जाएगा 2HG प्लस O3 गिव राइज टू HG2O अलोंग विद फॉर्मेशन ऑफ O2. दिस process is known as tailing of mercury. This reaction is for the tailing of mercury. We have studied mercury जो है वो glass के surface के साथ stick नहीं करता है, but due to formation of this oxide mercury starts sticking to the surface of the glass and this is known as tailing of mercury as mercury loses its property. मर्करी जो है वो ग्लास के सरफेस के साथ स्टिक नहीं करता है, बट यहाँ पे ये जो ऑक्साइड ये फॉर्म हो रहा है ये ग्लास के सरफेस के साथ जो वो स्टिक करना स्टार्ट कर देता है. दिस प्रोसेस इज नोन एज टेलिंग ऑफ मर्करी. सी अगर यही रिएक्शन हम नॉन मेटल्स के साथ करें, जैसे ओजोन का रिएक्शन नॉन मेटल के साथ, नॉन मेटल में मैंने एग्जाम्पल कंसिडर कर लिया फॉस्फोरस. सो ये फॉस्फोरस जो है नेसेंट ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्या फॉर्म कर सकता है, फॉस्फोरस का ऑक्साइड कौन सा ऑक्साइड फॉर्म कर दिया यहाँ पे, P4O10. मींस कितनी नेसेंट ऑक्सीजन रिक्वायर्ड है, फिर 10 नेसेंट ऑक्सीजन जो है वो रिक्वायर्ड है और यहाँ पे प्रोड्यूस होने चाहिए तो 10 से मल्टीप्लाई कर दिए. अब ये जो P4O10 अगर हमारे पास फॉर्म हो रहा है, अगर हम इसको वाटर के साथ ट्रीट कर दें, ऑलरेडी यू हैव स्टडीड दिस रिएक्शन, इट विल चेंज इनटू फॉस्फोरिक एसिड दैट इज H3PO4. बैलेंस कर लेते हैं, फोर मॉलिक्यूल्स आ जाएंगे. ओवरऑल इक्वेशन अगर आप देखोगे, ये P4O10 प्रोड्यूस हुआ, कंज्यूम हो गया, 10 नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस हुई, 10 नेसेंट ऑक्सीजन कंज्यूम हो गई, व्हाट विल बी द ओवरऑल रिएक्शन, P4 प्लस
O3, how many O3? 10 O3 molecule plus how many water molecules? 6 H2O. It will form 4 molecules of H3PO4 along with the formation of 10 molecules of O2. Okay. So all these are the reactions of ozone. Beside this, ozone can be used as a laboratory reagent for the oxidation of different organic compounds. Organic mein bhi different compounds ki oxidation ke liye hum ozone ko jo hai use kar sakte hain. Jaise alkenes hai, alkenes ki ozonolysis hoti hai. Here I am writing the reaction. Jaise koi bhi alkene hai, alkene ki agar main ozonolysis ki baat karu, to CH2 double bond CH2 ye hai. Aur iska maine ओजोनोलिसिस कैरी आउट करती, देन इट विल फॉर्म ओजोनोइड. क्या फॉर्म करेगा? ओजोनोइड फॉर्म करेगा एंड स्ट्रक्चर ऑफ ओजोनोइड विल बी लाइक दिस. ठीक है, ये ओजोनोइड जो है वो फॉर्म हो रहा है एंड दिस ओजोनोइड विल अंडरगो रिडक्टिव क्लीवेज इन द प्रेजेंस ऑफ जिंक एंड वॉटर. जिंक और वॉटर की प्रेजेंस में क्या होगी? रिडक्टिव क्लीवेज होगी एंड इट विल फॉर्म टू मॉलिक्यूल्स ऑफ फॉर्मल्डिहाइड. ठीक है, दो मॉलिक्यूल से किसके फॉर्म करेगा? फॉर्मल्डिहाइड के फॉर्म करेगा. सिमिलर रिएक्शन, एक और रिएक्शन आप इसी तरह का प्रैक्टिस कर सकते हो. सो अगर मेरे पास एल्कीन है ये CH3 CH डबल बॉन्ड CH CH3 और मैं इसकी ओजोनोलिसिस कैरी आउट करूं, देन ओजोनोइड बनेगा CH3 CH ये ओजोनाइड फॉर्म हो रहा है. इसके बाद इसकी क्या हो जाएगी? रिडक्टिव क्लीवेज हो जाएगी जिंक वाटर की प्रेजेंस में. इस तरह से रिडक्टिव क्लीवेज अब हो रही है और प्रोडक्ट आपके पास बन जाएगा CH3 CHO. टू मॉलिक्यूल्स फॉर्म हो जाएंगे एसिटल्डिहाइड के. ठीक है, सो ओजोन जो है वो यूज किया जा सकता है एज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. जैसे एल्कीन है, एल्कीन की हमने क्या कैरी आउट कर दी? ऑक्सीडेशन कैरी आउट कर दी. ठीक है, अगर हमारे पास एल्काइन्स होती जैसे CH3 CH3 अगर ये एल्काइन है, इसकी अगर ओजोनोलिसिस कैरी आउट करनी है, देन जो ओजोनोइड है, ओजोनोइड का स्ट्रक्चर जो है दैट विल बी लाइक दिस. ये ओजोनोइड इसके केस में फॉर्म होता. ठीक है, जो ओजोनोइड फॉर्म हो रहा है, अब इसकी आगे क्या होगी? रिडक्टिव क्लीवेज होगी. रिडक्टिव क्लीवेज आप इसकी शो कर सकते हो एंड जिंक और वाटर की प्रेजेंस में रिडक्टिव क्लीवेज, ये बॉन्ड इंटैक्ट रहेगा. सो जो प्रोडक्ट इसके केस में फॉर्म होगा दैट विल बी CH3 सी डबल बॉन्ड ओ, देन सी डबल बॉन्ड ओ CH3. ये डाइओन जो है वो फॉर्म होगा इसके केस में. ठीक है, सो ऑल दीज आर द रिएक्शंस ऑफ ओजोन. सो स्टूडेंट्स, टुडे वी हैव डिस्कस्ड द फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ ग्रुप 16 एलिमेंट्स. देर आफ्टर वी हैव डिस्कस्ड ऑक्सीजन एंड ओजोन. ठीक है, इसके बाद जो हमने मॉलिक्यूल्स डिस्कस किए ऑक्सीजन एंड ओजोन, अब नेक्स्ट जो हम डिस्कस करेंगे केमिस्ट्री ऑफ कंपाउंड्स ऑफ सल्फर, सल्फर एंड इट्स कंपाउंड्स. उसमें आ जाएगा हमारे पास SF6 आ जाएगा, SF4 आ जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड आ जाएगा, बाकी सल्फर के जितने भी ऑक्सो एसिड्स होते हैं वो सारे के सारे यहाँ पे आ जाएंगे. ठीक है, सो वन बाय वन जो है नेक्स्ट कंपाउंड्स हम डिस्कस करेंगे ग्रुप 16 एलिमेंट्स के. देयर आफ्टर वी विल प्रोसीड फॉर ग्रुप 17 एंड ग्रुप 18 एलिमेंट्स. थैंक यू.